जम्हाई लेना यानी यॉर्निंग एक अनैच्छिक यानी इनवॉलेंट्री प्रक्रिया है जिसमें हमारा मुंह चौड़ा खुलता है और हम गहरी सांस लेते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार जम्हाई हमारे शरीर के तापमान को नियंत्रित करने और दिमाग में ऑक्सीजन पहुंचाने में मदद करती है। वैज्ञानिकों का मानना है कि इंसान ही नहीं 25 से अधिक जानवरों की प्रजातियां भी जम्हाई लेती हैं। औसतन एक तंदुरुस्त इंसान के लिए दिन भर में लगभग 10 से 20 जम्हाई लेना सामान्य है।